फ्रेंज आप सभी का वेलकम है मेरे यूटूब चैनल सबके सब पर आज के इस फोटोशॉप के टिटोरियल में हम लोग सीखेंगे लेयर पैनल और लेयर पैनल के बारे में कुछ ऐसी चीजें बताने जा रहा हूँ जो आप सभी के लिए काफे important होगा बहुत सारे ऐसे students हैं जिनके लेयर पैनल में ये थमनेल बहुत ही छोटे या नहीं दिखाई देते हैं उस condition में आपको क्या करना चाहिए तो आप यहाँ लेयर पैनल के right side में यहाँ पर देखेंगे एक छोटा सा button होगा जिसको drop down कहते हैं इस पर आप click करेंगे इसके नीचे में आप देखेंगे panel options होगा आप इस पर click कर दीजे अब आप देखें thumbnail size है यहाँ पर 4 options आपको मिलेगा अगर आपका ये none किया हुआ है तो thumbnail दिखाई नहीं देगा और अगर ये second वाला selected है तो आपका thumbnail काफी छोटा दिखाई देगा ये देखें मैं छोटा करके दिखाता हूँ ये काफी thumbnail छोटे हो गए और इसी को बहुत बड़े बड़े thumbnails में देखना है तो आप यहाँ panel option में जाकर ये last वाला select कर लेंगे और यहाँ से okay कर लीजेगा अब दूसरी चीज़ जब हम लोग layer पैनल में thumbnail देखते हैं तो thumbnail में हम लोगों ने जो भी काम किया हुआ है उन सभी चीज़ों को दिखाई जाता है यानि जिस layer में आपने जो design किया है वो इसमें दिखता है लेकिन आपको proper तरीके से नहीं दिखता है कि आपने क्या काम किया है ऐसा क्यों उसको ठीक करने के लिए आप ये दोबारा panel option में जाएंगे और यहाँ देखिए दो options दिये गए है thumbnail content के अंदर layer bounds है और entire document है अगर आपका ये entire document selected है तो ये space भी ज़्यादा लेगा हर एक thumbnail में जो भी हमने work किया है वो पूरा दिखाई दे रहा है तो इससे काम करना काफी आसान हो जाता है I think ये tips आप लोगों के लिए काफी helpful रहेगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो like कर दीजिए चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe ज़रूर कर ले और मेरे premium class join करना चाते हैं या दिल्ली में रहते हैं मेरे institute में आना चाते हैं तो आप सभी का welcome है आईए admission लिजिए और six month का graphic designing diploma करके एक अच्छा career बना सकते हैं मैंने अपना contact number और email ID description में दे दिया है आप चाहें तो अभी भी call कर सकते हैं तो चलिए next video मिलते हैं तब का के लिए बहुत बहुत शुक्रिया thank you so much friends